Hello everyone, today we are going to discuss about the nature and definition of torts. जैसे कि लॉ ऑफ टॉर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है इफ़ यू आर परस्यूइंग योर एलएलबी, अगर आप एलएलएम एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर यूजीसी नेट लॉ की और एलेट की, सो लॉ ऑफ टॉर्ट्स इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. So today we are going to discuss about the nature and definition of law of torts. See the definition, no precise definition of law of torts is given. It is from where the tort word is derived. It is derived from the Latin word tortium, which means to twist. जिसका मतलब क्या है? To twist. So this is very important that it is derived from the Latin word tortium. ये क्वेश्चन इस बार UGC नेट लॉ के एग्जाम में भी आया था. जो ये वर्ड है, जो लॉ ऑफ टॉर्ट्स है, इट इज़ इक्विवेलेंट टू द इंग्लिश टर्म रॉन्ग. ये इक्विवेलेंट है इंग्लिश टर्म रॉन्ग से. अ टॉर्ट होता क्या है, इसकी व्हाट इज़ द डेफिनेशन ऑफ लॉ ऑफ टॉर्ट्स. बेसिकली लॉ ऑफ टॉर्ट क्या है? इट इज़ ए वायलेशन ऑफ राइट ऑफ ए पर्सन और ब्रीच ऑफ ड्यूटी बाय वन पर्सन टूवर्ड्स दी अनदर. किसी दूसरे पर्सन का राइट वायलेट करना, राइट ऑफ ए पर्सन, या फिर ब्रीच ऑफ ए ड्यूटी करना टूवर्ड्स दी अनदर पर्सन, दैट इज़ लॉ ऑफ टॉर्ट. डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशन दी हुई हैं लॉ ऑफ टॉर्ट की. सैलमंड, फ्रेजर, विंसफील्ड, लॉर्ड डेनिंग. अगर आपको सब डेफिनेशंस करनी है और आपको साथ में नोट्स भी चाहिए तो यू कैन फॉलो मी ऑन द अनअकैडमी. जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है. वहाँ पे सारे अलग अलग लेसन्स बने हुए हैं. फुल जो भी सिलेबस है लॉ ऑफ टॉर्ट्स का, उस पर अलग अलग लेसन्स बने हुए हैं और लास्ट में एमसीक्यूज भी ऐड किए हुए हैं. दैट विल बी रियली वेरी हेल्पफुल फॉर यू गाइज. और आप प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड लाइक द वीडियो इफ़ यू लाइक इट. और उसमें मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है. एब्सोल्यूट लाइबिलिटी, स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी, डिस्टिंक्शन बिटवीन द टॉर्ट एंड क्राइम, डिस्टिंक्शन बिटवीन टॉर्ट एंड ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट. जो भी इम्पॉर्टेंट पार्ट है जो एग्ज़ाम में आ सकता है, वहाँ पे सब डिस्कस किया हुआ है. इस वीडियो को कंटिन्यू में देखने के लिए विद द नोट्स यू कैन गो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स और वहाँ पे लिंक दिया हुआ है. आप प्लीज़ उसको ओपन करिए. और अगर आपके पास अनअकैडमी ऐप नहीं है तो डाउनलोड द अनअकैडमी लर्निंग ऐप. और आप नीचे लिंक जो दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आपको मेरा मिल जाएगा पेज. और वहाँ पे बहुत और जो सब्जेक्ट्स हैं उस पर मैंने अलग अलग, जैसे पब्लिक इंटरनेशनल लॉ हो गया, ठीक है, एमसीक्यू कोर्स ऑन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो गया, बहुत कोर्सेज बनाए हुए हैं. दीज ऑल द कोर्सेज आर फ्री, सो यू कैन सी दैट कोर्सेज गाइज. थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो.